पटना में तेज प्रताप यादव का दिखा देसी अंदाज। धोती कुर्ता पहनकर रैंप वॉक करते दिखे तेज प्रताप यादव। लोगों ने दोबारा की रैंप वॉक की फरमाइश। कानपुर देहात के कंचौसी बाजार में श्रीमद् भगवद गीता कथा सप्ताह में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हुए शामिल। इस मौके पर मनोज सिन्हा ने 112 बच्चों को सुकन्या समृद्धि खाते से पासबुक सौंपे। श्रीमद् भगवत कथा का आयोजन अकबरपुर में बीजेपी सांसद देवेंद्र सिंह भोले ने किया था। पश्चिम बंगाल में मौसम ने मचाई तबाही। दार्जिलिंग के सौरेनी इलाके में लैंडस्लाइड, 7 लोगों की मौत, कई लोगों के मलबे में दबे होने की आशंका। मौके पर राहत का बचाव कार्य जारी। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में जमीन धंसने से सड़क पर लगा कीचड़ का अंबार। रास्ता बंद होने से कई इलाकों का संपर्क टूटा। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में भारी बारिश से पुल का हिस्सा ढहा। सिलीगुड़ी से दार्जिलिंग SH-12 से गाड़ियों की आवाजाही बंद। पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी में बाढ़ से मची तबाही, कई घरों को हुआ नुकसान। NDRF की टीम मौके पर तैनात। जम्मू कश्मीर के उधमपुर में बारिश में पुल बहने से लोगों की बड़ी परेशानी। लोगों ने ऑटो रिक्शा को कंधे पर उठाकर नदी के पार पहुंचाया। लोगों ने प्रशासन पर अनदेखी का लगाया आरोप। नेपाल के तराई क्षेत्र में मूसलाधार बारिश की वजह से कोसी नदी का बढ़ा जलस्तर। सुपौल में माइकिंग के जरिए लोगों को किया जा रहा सतर्क। ऊंचे स्थानों पर जाने की अपील।